सर्चेस नज़र आई थी, तो मैं उसको आज ओपन करने वाली थी। तो आई थॉट कि मैं आपके साथ शेयर करूँगी। कब से भी कॉस्मेटिक्स अपडेट होने वाली है, अपडेट होने वाले हैं, बल्कि लाइक मेरे पास कुछ जस्ट बहुत ही जेनेरिक्स हैं जो मैं आपको बाद में दिखाऊँगी, जिनसे मैं अपना मेकअप कर रही हूँ तो ऑफिस जाने के लिए और वैसे भी इधर उधर कहीं भी जाने के लिए। और लाइक सही होता है, मतलब इसको ऐसा फील नहीं होता, लेकिन अभी ये मेरे लिए तो स्पेशल है, so cute or like so I wanted to share it with you. So like करते हैं open story. ओके, सो आई होप कि सब आपको सही तरह से नज़र आए, क्योंकि मैंने स्टैंड का फिट किया हुआ छोटा सा मैं स्टैंड लगाया था तरह से जस्ट ये वीडियो बनाए थे, तो लेट्स ओपन इट ये टिल्स हैं और ये हफ्ता बेनिफिट के हैं। और टिल्स तो मुझे कब से शौक था और लाइक मैं सबको यूज़ करते हुए देखती थी, बट लाइक मैं खुद ले रही थी और मैंने एक मंगवाया भी था, मुझे उसका रिजल्ट कितना अच्छा लगा, क्योंकि रेड चीज़ अंदर इस तरह के शेड का और इस तरह के हैं। और जो तो ऐसा ओपन होने हैं यार, और किस तरह भी ओपन होते हैं, वाह। अच्छा, ये इधर लाइट्स स्टार्ट हो रही है, मतलब ये पीच में आ रहा है शेड, और ये थोड़ा सा और ये वाला जो है ये बहुत चेंज सा शेड है, उसके बाद ये थोड़ा सा शॉकिंग पिंक में जा रहा है, और ये वाला शॉकिंग पिंक और रेड के बीच में, और ये लाइक रेड और महरून के बीच में, ये मतलब यानी कि ये लगाए बगैर इस तरह के लग रहे हैं। और जैसे जैसे मैं डेली कोई ऑफिस जाने के लिए या किसी टाइम पे कोई यूज़ करूँ, तो मैं आपको उसके साथ शेयर करूँगी कि किस तरह का रिजल्ट आ रहे हैं, कभी कभी तो करूँगी। तो देखते हैं क्या है। और ये तो मुझे काफ़ी क्यूट लग रहा है। वाह, ये भी कुछ काफ़ी प्यारा सा लग रहा है, देखने में तो भूख लग रही है। इसको बुक से इतनी मोहब्बत है पर मिस रोज की प्रोफेशनल मेकअप 12 कलर लिप ग्लोस, वाओ इट्स ब्यूटीफुल, सीरियसली वाओ। और चेक कैसी है, बहुत इतने प्यारे प्यारे ग्लोस। अच्छा वैसे लाइक इसमें देखने में सारे डार्क कलर के ग्लोस हैं, और मैं जो वो लाइट कलर के यूज़ करती हूँ। सो लेट्स सी, हाँ मैं ये कर सकती हूँ शायद इनका, अगर आप लाइक एक मतलब कोट लगाते हो तो शायद इतना मतलब डार्क ना होता और नॉर्मल होता, और लाइक आई विश ये मैट वाली हूँ, क्योंकि मैट की अब कोई फ़ायदा है नहीं, कि बहुत चेंज से शेड में मैं ज़्यादातर अभी तक जो मेकअप यूज़ करती हूँ लाइट पिंक में करती हूँ, सो इट्स सो ब्यूटीफुल, इट्स थैंक यू सो मच, थैंक्स। और ये ओके, ये भी कुछ लिप टिंट है, और ये कोई हैंग फैंग कंपनी है, तो नो ये तो वाओ, मैं समझी एक होगा, बट देयर लाइक 5, और ये भी बड़े प्यारे से लग रहे हैं, तो मैं यूज़ करूँगी। मतलब मैं सोच रही हूँ अब एक बैग और अब एक मेकअप पाउच तो अपडेट करने की ज़रूरत है, ताकि मैं कोई तो अपने पास कैरी कर सकूँ। ओके, और क्या इसमें, और ये ये क्या है, आई डोंट नो, इसकी पैक सच सही से पता नहीं चल रहा, बट लाइक वो इट्स सब फायर सैफरॉन बॉडी स्प्रे। ओह यार इट्स ब्यूटीफुल, बहुत गई स्मेल लग रही है। वैसे मैंने अब तक ऐसे अपने बॉडी स्प्रे जो थे वो लिए नहीं थे, मुझे लेने थे। लाइक ये सारी मतलब वो वाली चीज़ें जो मैं सही कब से सोच रही लेने के लिए और मैंने ली नहीं थी। और दिस इज़ ये मेबेलिन का मस्कारा है, और गो एक्सट्रीम, और ये भी मुझे बड़ा ज़बरदस्त लग रहा है, लाइक सा बड़ा अच्छा लगता है, उसे काफ़ी ज़बरदस्त वॉल्यूम ऐड करेगा। और अच्छा आगे चलते हैं, अब तक सारा कुछ बहुत प्यारा चल रहा है, मतलब लाइक ओके, ये पॉन्ड्स का लोशन है, और मैं पॉन्ड्स का यूज़ करती हूँ, पर मैंने ये वाला नहीं पहले यूज़ किया, वो जो दूसरे वाला तो मैं यूज़ करती हूँ बड़ा ज़बरदस्त, तो स्किन के बीच में मिक्स हो जाता है थोड़ा, आई थिंक
मतलब थोड़ा सा चिप चिप सा रहता है, बाद में फील होता है। बट लाइक लेट्स सी, वो ये कोई एक सिंगल है, ये मिस रोज़ का लिप टिंट। मिस रोज़ का मैंने पहले टिंट्स नहीं यूज़ किए हैं, मतलब देखूंगी इस बार कैसा रिजल्ट है। तो भाई ये भी देखने में बहुत क्यूट लग रहा है, इतने सारे टिंट्स हो गए, मैंने इतने सारे यूज़ कर सुना। ये भी कुछ है। ओके, सो ये रोल ऑन डिओड्रेंट है। और वो इसकी भी अच्छी है, बट लाइक इसकी थोड़ी मतलब वैसी हो समझी मुझे लगी जैसे उस वाले के। ओके, सो ये ओके, सो ये सारी चीज़ें थी वो, ये देखने में इस तरह रख के बहुत क्यूट लग रही है। मतलब मेरे पूरे पाउच की एक जो सीट फुल हो गई, और लाइक मुझे लगता है मुझे काफ़ी टाइम तक कोई मेकअप लेने की ज़रूरत नहीं है। और दिस दिस इज़ दिस इज़ सुपर ऑसम, सो क्यूट, सो क्यूट एवरीथिंग, सो आई लव इट। हम आपको मतलब जैसे मुझे एक मिनट मैं आपको दिखाती हूँ, मैं अभी जो यूज़ कर रही हूँ लाइक अपने मेकअप वगैरह, और वो कितने मतलब लाइक मतलब कौन कौन से लिपस्टिक या कौन कौन सा ग्लो से यूज़ कर रही हूँ, वो कब से अपडेट भी नहीं हुआ है। सो गिव मी अ मिनट गाइस। तो मैं निकाल रही बैग अपनी चीज़ें आपको दिखाने के लिए, जिन प्रोडक्ट्स हैं लिपस्टिक वगैरह से बेसिकली पहले मैं मेकअप कर रही थी। तो वो ये है, अच्छा ये ओके। तो लाइक ये वाला है मेकअप जो पहले यूज़ करी थी, उसमें डोरा की 219 लिपस्टिक है, काफ़ी पुरानी हो गई, लेकिन मतलब इसका ये भी थोड़ी गर्मी से मेल्ट हुई है, थोड़ी में खाने की थोड़ी गड़बड़ की हुई है इसमें। और इसके अलावा ये ग्लो है, पता नहीं किस जोना का है, और ये मैं यूज़ करती हूँ अक्सर। मैं ऐसा करती हूँ पिंक के ऊपर मैं इसका पाउडर देती हूँ शेड चेंज करने के लिए, उसको थोड़ा सा पीच पिंक करने के लिए। तो मैं ऐसे करती रहती हूँ, मिक्स करती रहती हूँ शेड में, नीच शेड बनाने के लिए। और ये दोबारा की है। अच्छा, ये वाली जो है ये ऑरेंज शेड में मैं बहुत कम यूज़ करती हूँ, मतलब लाइक कभी मुझे थोड़ा सा ब्राइट टच देना हो तो सिंगल कोट बस कर लगाती हूँ, ये मैं कम यूज़ करती हूँ, काफ़ी पिंक मेरी ज़्यादा यूज़ होती है। और ये वाली एक लेमन जिसमें मैंने रिसेंटली यूज़ करना शुरू किया था, प्योर और पीच पीच टाइप और लाइट ऐसा शेड है, मैं ऐसा करती हूँ पिंक के ऊपर ये लगा देती हूँ, या मतलब बोर्ड या किसी और से ऐसे लगा देती हूँ उसको, उनको थोड़ा न्यूट्रल करने के लिए, थोड़ा सा लाइट साउंड में लाइट टच ऐड करने के लिए। ये मैंने रिसेंट ली थी ग्लैमर की, ये लॉन्ग लास्टिंग थी, पिंक शेड है, और ये थोड़ा सा डार्क पिंक है, थोड़ा शॉकिंग पिंक में। एक तो मेरे मोबाइल का कैमरा जो है ना, ये थोड़ा सा बैक वाला या ख़राब हो या थोड़ा गंदा हो गया है, तो वो इतनी क्लियर नहीं आ रही थी। ये मेरी फेवरेट, मोस्ट फेवरेट, लेकिन इसका मेरा ने वो शेड की है, ये मैं आपको बाहर आके भी नज़र नहीं आनी होंगी मुझे, अभी मैं ऐसा कुछ यूज़ कर लूँ। ये की और उसका शेड है 113, आई लव इट। तो ये था सारा पुराना मेकअप। और नए वाला जो भी गिफ्ट आया है वो तो मैं आपको दिखा दी। इनका मेकअप की अच्छी कलेक्शन हो जाएगा, मुझे अपडेट करना है तो मेकअप पाउच। और यहाँ ये तो चीज़ें मैक्सिमम करनी है। नेल पॉलिशेस मैं पहले बहुत ज़्यादा यूज़ की, नेल पॉलिश इस वन ऑफ द थिंग जो मेकअप में मेरी फेवरेट है। और मैं मतलब को लाइक मुझे जो मैंने बहुत ज़्यादा यूज़ करी मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है वो नेल पॉलिश चीज़ें हैं। बट लाइक मैं भी थोड़ा सा अवॉइड कर रही होती है, नेल्स थोड़े जब सॉरी मूव करते हैं थोड़े गंदे हो जाते हैं, फिर लगता है हाथों को उसकी आदत ही पड़ गई, तो मैं हाथ क्या लगे अब डेली और प्यारे करूँ या अपडेट करूँ या वीकली। और फिर थोड़ा सा एक भी होता है तो उसमें रोज नहीं होता है, तो बस इस तरह से मैं अवॉइड करती हूँ। सो प्लीज़ सब्सक्राइब एंड प्लीज़ डू टेल मी कि आपको ये गिफ्ट कैसा लगे। और